नमस्कार दोस्तों, आज मैं आप सबको एक ऐसी चीज़ बताने जा रहा हूँ कि आपको वो कहीं भी काम आ सकती है। उसका नाम है डेटा के ऊपर वो एक छोटा सा खिलौना ही है। वो आपको लगेगा खिलौना पर होगी वो गम। तो दोस्तों जरा बिस्मिल्लाह करते हैं। ये इसका मैगजीन है, आप देख भी सकते हैं। इसमें 12 बोझें डाल सकती है, 12। ये देखो, ये इसका मैगजीन होल्डर, इसका मैगजीन होल्डर है। तो हम शूटिंग करने की बिस्मिल्लाह करते हैं। चलो ये देखो, ये इसका ऐसा है। आपको ये वाली चीज टेका देगी। इधर से देखो, ये जो है ना डंडे जैसा, उसमें पूरा ये इसमें ऐसा है वो, इसमें ऐसा हम इससे आप देख भी सकते हैं। आप देखो, ये इसका घोड़ा है। इसको हम पूरा ऐसे स्ट्राइक करते हैं ना तो वो चल जाता है। हम देखो, इसको ऐसे पकड़ना, ऐसे नहीं पकड़ना, ऐसा पकड़ना उल्टी। हाँ, ऐसे स्क्रू हो जाता है। बस ऐसा है। ये देखो, ये जब भी आपकी गोली फंस जाए तो उसको निकालने के आपको तरीका सिखाता हूँ।